Hello viewers, welcome to my channel that is all about literature. So in this video we'll discuss a new topic, that is a novel Catch 22 by Joseph Heller. So let's start. So first thing is that it is assumed that Joseph Heller has written this novel in 1953 and published in 1961. So now you all want to know that what is Catch 22. So this term was coined by Joseph Heller only in this novel. Before this novel, it didn't exist anymore in English language or dictionary. But after that, Joseph Heller has explained it in an interview that it is a paradoxical situation, a dilemma or difficult circumstance from which there is no escape because of mutually conflicting or dependent conditions. कहने का मतलब है कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग या फिर पैराडॉक्सिकल सिचुएशन जहाँ पे चीज़ें क्या है, दोनों एक दूसरे पे जुड़ी हुई हैं और उससे कोई भी स्केप नहीं कर सकता, बच नहीं सकता. दैट इज़ कैच 22. यहाँ पे एक एग्जांपल देना चाहूँगी. अगर एक एग्जांपल है, समवन सेज़ टू मी दैट यू मस्ट डू एनी वर्क और एनी जॉब. सो आई विल से दैट यस आई वॉन्ट टू गेट अ जॉब, बट फॉर job I need an experience because I am a fresher, but to get experience I have to get a job. कहने का मतलब है कि मुझे जॉब पाने के लिए एक्सपीरियंस चाहिए और एक्सपीरियंस पाने के लिए जॉब चाहिए, और दोनों ही नहीं है तो वो एक दूसरे पर डिपेंडेंट है जो मुझे नहीं मिल सकती. So I hope you understand this one. And this term is introduced by Doc Daneka. He always use this term or phrase in this novel, constantly uses this term, and he explained it very well in chapter 5. And this novel is about brutality of war, not about glorifying things. और ये सटायरिकल नॉवल है जो ह्यूमनिटी लॉस की बात करता है, जहाँ पे रिलीजियस फेथ लॉस हो गई है मॉडर्न पीरियड में. वो सब चीज़ें कि कितना ज़्यादा लॉस हुआ है, इनोसेंट लोग मर रहे हैं, रेप है, मर्डर है, विक्टिम्स है हर जगह. दैट इज़ ऑल अबाउट कैच 22. और दिस नॉवल इज़ अबाउट हेलर्स own experiences during World War II, because Heller was in Air Force during World War II, and it is anti-American war novel, and it portrays in third person omniscient narrative mein hai. So I hope you understand this one. Now we come to that chapters. You can see there are 42 chapters in it, and there are chapters name are like they are characters name. Texan is a character name, Clevenger is also a name, Havermeyer is also a name. They all are names, and Heller has given chapters name by characters, because in every chapter these particular characters are portrayed इन एलोबोरेट वे. कि जैसे फर्स्ट चैप्टर टेक्शन, तो यहाँ टेक्शन के बारे में बताया, उसकी क्वालिटी के बारे में बताया है. वैसे ही क्लेवेंगर का, जैसे वो क्या है, हार्वर्ड ग्रेजुएट है, उसके बारे में, हेवरमेयर के बारे में, इस तरीके से. नाउ आई एम गोइंग टू गिव यू सम इम्पोर्टेंट चैप्टर्स विच विल हेल्प यू इन योर एग्जाम्स. सो फर्स्ट चैप्टर इज इम्पोर्टेंट, second is important, then fourth one is important, then fifth one is most important. It is very very important exam point of view, and because it has given the meaning of catch 22. यहाँ पे जो डॉक्टर नेका है वो explain करता है catch 22 phrase को, यूसेरियन को, जो क्या है main hero है, protagonist है इस novel का. इसके बाद में नाइन्थ चैप्टर इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट, बिकॉज नो वन करेक्टर हैज़ गिवन मच इम्पोर्टेंस देन दिस वन करेक्टर. यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंस सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है इस करेक्टर को नरेटर ने, क्योंकि यहाँ पे उसकी जो ट्रोमेटिक थिंग्स है, उनकी उसकी लाइफ की जितनी भी जो प्रॉब्लम्स हैं, उन सबको यहाँ पे पोर्ट्रे किया है नरेटर ने. और उसका नेम कैसे पड़ा, ये जो बहुत वियर्ड सा नेम है जो शायद किसी का भी नहीं हो सकता, वो नेम कैसे यहाँ पे उसको मिला, वो सब यहाँ पे उसने पोर्ट्रे किया, इसलिए ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है. नाउ
this 13th chapter is also important. Then 19th is important. And इसके बाद में आपका this 32 and then this 35 and then first is 33 because they are in subplot means वो story के simultaneously ये सब plots भी चल रहे हैं और इन सब में वो सब plots show किया है जैसे 35 and 33 ये सब plots में है. And then come to this one is that 40, 41, 42 यहाँ पे जो brutality of war है war में कितना ज़्यादा नुकसान हुआ कितना ज़्यादा loss हुआ उन सबको यहाँ portray किया है. कैसे street में जो innocent people है जो civilians है उनको कितना ज़्यादा problem हुआ war से. और war कोई glorifying thing नहीं है जो हर कोई उसको एक वर्शिप करे वो नहीं है. यहाँ इस नॉवल में वही शो किया है इन 3 चैप्टर्स में. सो दे आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो आई होप यू अंडरस्टैंड दिस थिंग. नाउ वी कम टू दिस इंपॉर्टेंट करेक्टर्स. एक्चुअली आई हैव टेकन सम मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टर्स विच विल डेफिनेटली कम इन योर एग्जाम. सो दो देर आर सो मैनी करेक्टर्स इन दिस नॉवल यू कैन सर्च ऑन गूगल बट आई हैव पोर्ट्रेड सम इम्पोर्टेंट करेक्टर्स. दे आर लाइक योसेरियन डॉक्टेनिका और कर्नल कैचगार्ड कर्नल कॉन क्लेवेंगर चैपलेन टेपमैन हेवर मेयर ची फाइट हाफॉर्ट मेजर मेजर मेजो मेजर डेक कवर्ली मिलो माइंडर बाइंडर नेटली मैकवॉट लेफ्टिनेंट स्किस्कॉफ. Guys, I have a Telegram channel and you can join that Telegram channel. I will give it in description box, the link in description box, so that you can get this PDF file. Now we come to the summary point. Summary is very simple, we can say, or we can say it shows the true things or reality of war. जो हम लाइफ में देखते हैं या फिर हमें जो स्टोरीज में बताई जाती है या फिर कहानियों के थ्रू कि कैसे हम वॉर को ग्लोरीफाई करते हैं वो सब इसमें नहीं बताया है. इसमें बताया कि कैसे जो सोल्जर्स है वो वॉर करना ही नहीं चाहते वो अपनी लाइफ जीना चाहते हैं लेकिन उनको फोर्सफुली वॉर में उनको भर्ती किया जाता है और उनको भेजा जाता है मिशन पे. तो दैट इज़ ऑल अबाउट दिस समरी. एंड स्टोरी स्टार्ट होती है स्क्वाड्रन 256 स्क्वाड्रन से जो कहाँ पे है आइलैंड ऑफ प्यनासा मेडिटेरेनियन के में है जो इटली एंड कॉर्सिका के बीच में है. एंड इट इज़ अ वेरी टाइनी आइलैंड नियर इटली. एंड हेयर स्क्वाड्रन होता है जैसे एक आर्मी का एक जो ग्रुप होता है बटालियन होती है दैट इज़ स्क्वाड्रन. और यहाँ पे स्टोरी स्टार्ट होती है मेन प्रोटैगनिस्ट दैट इज़ योसेरियन. वी कैन से हिम एन एंटी हीरो. एंटी हीरो इसलिए बोला है बिकॉज ही डजेंट वॉन्ट टू गो ऑन एनी मोर missions. He wants to go to his home. He wants to live his life peacefully, but he was forcefully is in this war because he doesn't have any more option for it. So यहाँ पे वो एक हॉस्पिटल में है स्क्वाड्रन के हॉस्पिटल में है जो प्रिटेंड कर रहा है कि उसको लीवर अलाइनमेंट है मीन्स लीवर में प्रॉब्लम है एंड ही हैज़ मोर पेन इन इट. एंड अब बहुत टाइम हो गया है जब वो क्या कर रहा है अपने मील को एंजॉय कर रहा. और ये बात है ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर सेकेंड और 1943 के अराउंड जहाँ पे वो प्रिटेंड कर रहा है क्योंकि वो जाना नहीं चाहता अपने फ्लाइंग मिशन पे. और जिसकी वजह से डॉक्टर उसको सस्पेक्ट करते हैं कि उसको जॉन्डिस है ना कि उसको लीवर अलाइनमेंट है. लेकिन जो वहाँ की नर्सेज हैं या फिर जो डॉक्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इरिटेट हो चुके हैं योसेरियन से और वो हेट करते हैं योसेरियन से बिकॉज जब भी कभी उसका चेकअप होता है और उससे पूछा जाता है कि तुम्हारा पेन कितना कम हुआ तो वो यही आंसर देता है कि आई हैव मोर पेन एंड आई डोंट हैव एनी रिलीफ इन इट. सो दिस इज़ द थिंग. अब वो क्या करता है वहाँ पे मील इन्जॉय करता है जिस वजह से उसको मिशन पे नहीं जाना पड़े. और वहाँ पे उसको अदर करेक्टर्स मिलते हैं जैसे टेक्शन हो गया या फिर क्लेवेंगर हो गया हेवर मेयर हो गए. दे आर देर
एक और वहाँ करेक्टर है सोल्जर इन वाइट. सोल्जर इन वाइट है जिसको बहुत सारी बैंडेजेज हैं और पूरी तरह से वो बैंडेज में है और उसकी डेथ वहीं हो जाती है. तो यहाँ पे अब बात होती है कि जो ऑफिस में है, ऑफिस में जो सोल्जर्स की जो लेटर्स है जो उनको घर पहुंचाई जाती है, तो जो कर्नल्स हैं उन पे अपने सिग्नेचर करते हैं. तो अब यूसेरियन ने एक इंटरेस्टिंग टास्क लिया कि वो क्या करने लगा, सेंसर करने लगा उन सारे लेटर्स को एक सुडोनेम से, जो नेम था वॉशिंगटन इरविंग. लेकिन ये किसी को नहीं पता कि वॉशिंगटन इरविंग है कौन, किसी को नहीं पता. और इसके अलावा वो जो चैपलिन टैपमैन है उसका नेम भी वो लेटर के थ्रू सिग्नेचर करता है. तो दैट इज़ द थिंग. अब यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स है वो उस पर डाउट करते कि हु इज़ द वॉशिंगटन इरविंग. सो दे सेंड टू CID मैन टू इन्वेस्टिगेट इट. और उनको भी नहीं पता चलता कि ये कौन है. अभी जो सोल्जर इन वाइट है उसकी डेथ हो गई, तो अब उनको जाना पड़ता है. टैक्सन उनको फोर्स करता है कि दोबारा से फ्रंट पे जाए, जहाँ पे हमें पता चलता है सीन चेंज होता है, जहाँ क्लेवेंगर है वो यूसेरियन को हमेशा कंपेयर करता है रास्कोलनिकोव से, जो एक करेक्टर है क्राइम एंड पनिशमेंट जो फ्योदोर दोस्तोवस्की का है. क्लेवेंगर इज द करेक्टर हु इज़ हार्वर्ड ग्रेजुएट एंड वो हमेशा डिबेट करता है कि वेदर और नॉट पीपल मस्ट ओबे देयर इंस्टीट्यूशन एंड फाइट फॉर वॉर. उनको कि उनको ओबे करना चाहिए नहीं करना चाहिए इस तरीके से. और वहीं पे क्लेवेंगर एंड अदर करेक्टर इज और भी फ्रेंड है यूसेरियन का और उसका रूममेट है, जो बहुत नॉनसेंस बातें करता है, जैसे कि वो क्या कर ले, अपने मुंह में एप्पल्स फुट कर ले या फिर हॉर्स चेस्टनेस्ट भर ले और उसके बाद में वो मिशन पे जाए. और उसके बाद में वो जो चाइल्डहुड मेमोरीज है, मीन्स कैसे वो एप्पल्स खाता था, कैसे वो अपने मुँह में भर लेता था एप्पल्स, वो सब बातें वो यूसेरियन से करता है. इसके बाद में हेवरमेयर का भी आता है एक करेक्टर, जो क्या वो हमेशा पीनट खाता रहता है, पीनट बटर और जो इनोसेंट जो माइस है, चूहे हैं, उनको अपनी जो पिस्टल है उनसे शूट करता रहता है. बस उसका यही काम है. हर एक इंसान उससे इरिटेट रहता है और जो कर्नल्स है वो भी उससे इरिटेट रहते हैं, क्योंकि वो मिशन पे को सीरियसली नहीं लेता. अब क्या होता है कि जो डॉग टनेका है वहाँ पे, वो एक डॉक्टर है उस स्क्वाड्रन में, और वो हमेशा ऐसे देखते हैं कि वो किसी को भी लीव पे नहीं भेजे, क्योंकि डॉक्टर डेनिका ही एक इंसान है जो क्या है किसी को भी सर्टिफिकेट दे सकता है सैनिटी और इनसैनिटी का, जिस वजह से वो उनको छुट्टी मिल सकती है उस स्क्वाड्रन से या फिर उस मिशन से. लेकिन डॉक्टर डेनिका खुद को डर लगता है कर्नल कैचकार्ड से कि वो उस अगर वो ऐसा करेगा तो उसको कुछ ट्रबल्स हो जाएंगी और परेशानी हो जाएगी, और उसको जो कर्नल कैचकार्ट है वो पनिश करेंगे और उसको पैसिफिक आइलैंड पे भेज देंगे, जिस वजह से उसको ट्रॉपिकल डिजीजेज हो जाएंगी. वो एक हाइपोकॉन्ड्रिक मैन है. हाइपोकॉन्ड्रिक मैन मतलब जो अपनी खुद की हेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है, लेकिन दूसरे की हेल्थ को लेके बहुत ज़्यादा इग्नोर करता, मीन्स दूसरों को इतना ट्रीट नहीं करता. उनको ट्रीट करने की बजाय उनको बहुत छोटा समझता है, उनकी जो परेशानियाँ या प्रॉब्लम्स हैं उनको बहुत छोटा समझता है. उसके बाद में डॉग टनेका है, उसको बहुत डर लगता है जो प्लेन है उसमें जाने से, क्योंकि उसको हर बार मिशन में उन प्लेन में जाना होता है, जिससे जो जो वुंडेड सोल्जर है उनकी वो ट्रीट कर सके. लेकिन वो यूसेरियन को बोलता है कि उसकी जगह दूसरों को भेज दिया जाए. तो यूसेरियन है वो क्योंकि यूसेरियन पायलट है, बॉम्बेडियर है, जो उसका एक को पायलट है मैकवर्ट, वो फ्लाई करता है किसके नेम से, डॉग डेनिका के नाम से. लेकिन ये जो मैकवर्ट है ये भी नॉनसेंस करेक्टर है, और जो डॉग डेनिका है उसको वो वहाँ पे मिशन पे फ्लाई नहीं करता है ना ही प्लेन में जाता है, लेकिन फिर भी उसको पूरे पेमेंट मिलता रहता है. ये मैंने बताई दिया जो हार्वर्ड ग्रेजुएट था. अब जो मैकवेट है वो क्या है, बहुत ज़्यादा ब्रेनलेस पायलट है, जो हमेशा इरिटेट करता रहता है यूसेरियन को, क्योंकि वो उसके यूसेरियन के टेंट के ऊपर से ही थोड़ी ऊपर से ही उड़ाता रहता है एयरप्लेन को, जिस वजह से वो बहुत ज़्यादा उस पर गुस्सा भी करता है. और वहीं पे हेवरमेयर है, वो अपना सारा टाइम पे पीनट खाने में और चूहों को मारने में ही बिता देता है, और वो भी एक बॉम्बेडियर है.
अब स्टोरी है वो फ्लैशबैक में जाती है, जहाँ पे योसेरियन, ये हमें पता चलता है कि वो जो इग्नोर क्यों करता है मिशंस को, वो इसलिए क्योंकि वो हॉन्ट होता है अपनी पूरी लाइफ में, जब उसने देखा था जो एक सोल्जर था क्राफ्ट की डेथ को एक बॉम्बे मिशन पे, इस वजह से वो क्या है जाने से मना करता है हर टाइम पे। और यहीं पे हमारा चैप्टर 5 आता है, जिसमें डॉक्टर निका यूज़ करता है फ्रेज 22 को, जिसमें वो एलाबोरेट करता है इसकी एक्सप्लेनेशन को योसेरिन को, बिकॉज योसेरिन उससे रिक्वेस्ट करता है कि वो उसको इनसेनिटी का सर्टिफिकेट दे दे, जिससे क्या है वो कहीं पे नहीं जा पाए और उसको उससे छुट्टी मिल जाए, लेकिन डॉक्टर निका ऐसा नहीं करता है। अब यहाँ पे अदर करेक्टर आता है हंगरी जॉय, जो क्या है उसको बहुत ज़्यादा नाइटमेयर्स आते हैं, मीन्स बहुत डरावने सपने आते हैं, क्योंकि जो कर्नल कैचकार्ट है बहुत कनिंग पर्सन है, और वो जब भी कोई उसके पास में लीव के लिए जाता है तो बहुत ज़्यादा मिशंस को राइज कर देता है, मीन्स अभी 40 मिशन आपको कंप्लीट करने, ऐसे उसने एक लिमिट कर दी कि 40 मिशन आपको कंप्लीट करने, उसके बाद में आप घर जा सकते हो। अगर इसके बाद में 40 मिशन करने के बाद में कोई उसके पास में आता है सोल्जर, तो वो उसको बोलता है कि वो तो पुरानी बातें थी, अब तुम्हें क्या करने होगा 50 मिशंस कंप्लीट करने होगा, इस तरीके से। तो हंगरी जो है जब अपना सामान पैक कर लेता है जब पूरे कंप्लीट करने के बाद में, और जब कर्नल कैचकार्ट के पास जाता है तो कर्नल कैचकार्ट उसको मना कर देता है, बोलता है कि अभी तो तुम्हें 50 मिशंस या फिर अदर मिशंस कंप्लीट करने, इस वजह से उसको बहुत ज़्यादा डरावने सपने आने लगे और वो हमेशा चीखने लगा, बहुत चिल्लाने लगा। लेकिन सुबह सुबह जब वो मॉर्निंग में उठता तो जब उसको सब बोलते कि तुम्हें नाइटमेयर आया था, तो वो उन सबको रिफ्यूज कर देता कि मुझे ऐसा कोई भी सपना नहीं आया। अब कैचकार्ट के बारे में यहाँ बताया कि कैचकार्ट है वो लाइफ मैगजीन का फोटोग्राफर था पहले, लेकिन अभी उसने आर्मी ज्वाइन कर ली, एयरफोर्स ज्वाइन कर ली, जिस वजह से वो क्या है वहाँ पे है उस स्क्वाड्रन में, और अब वो जब वो पागल हो गया है तो उसको अब्सर्ड थिंग्स वो करने लगा, मीन्स वो नेकेड गर्ल्स की फ़ोटो लेना चाह रहा है और गर्ल्स से पूछता है कि तुम्हें तुम मेरे को अपने जो फ़ोटो क्लिक करने की बात करता है, जहाँ पे जिससे उनको वो उनको एल्योर करता है कि वो उनको मॉडल बना देगा लाइफ मैगजीन का, लेकिन कोई भी गर्ल राजी नहीं होती है उसकी फ़ोटो शूट के लिए। तो ये हंगरी जॉय के लिए था। जहाँ पे इसके बाद में एक और सब प्लॉट आता है, इसमें आता है मिलो माइंडर बाइंडर का, जो क्या करता है रिप्रेजेंट करता है करप्शन और कैपिटलिज्म का, और ये मैस ऑफिसर होता है योसेरियन के स्क्वाड्रन का, जहाँ पे वो एक बिजनेसमैन के तौर पे देखा जाता है, जिसकी खुद की एक कंपनी है M&M एंटरप्राइजेज, और वो सबको पर्सुएड करता है कि सबके पास में क्या है इसका प्रॉफिट है और सबको इसका प्रॉफिट मिलेगा, और इस तरीके से वो लोगों को टेम्प्ट करता है कि या फिर ऑफिसर्स को टेम्प्ट करता है कि उनको सबको डिलीशियस फूड मिलेगा और उनको वो फ्रेश एग और लैम्ब चॉप्स ये सर्व करता है, जिससे क्या है वो उनकी बात मान ले। और इस तरीके से जो मिलो है वो जो आर्मी और मीन्स खुद की जो स्क्वाड्रन है उसको और जो अदर एनिमी जो स्क्वाड्रन है उन दोनों से वो क्या करता है बिजनेस करता है, और एक बार तो जो अदर जो कम अदर जो एनिमी जो स्क्वाड्रन है उसके उससे अपने ही टेंट पे अटैक भी करवा देता है, क्योंकि वो एक बिजनेसमैन होता है और वो अपने प्रॉफिट के लिए कुछ भी कर सकता है, और उसने बहुत सारे ब्लैक मार्केट्स खरीद लिए थे, जो बाद में उसने एक बहुत ही ज़्यादा एरर की, जो क्या थी उसने पूरी इजिप्टियन कॉटन की जो क्रॉप है वो खरीद ली, लेकिन उसको बाद में पता चलता है कि वहाँ पे कोई भी मार्केट नहीं है, तो वो खुद ही उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन बाद में जो कर्नल कैचकार्ट है उसको वो रिक्वेस्ट करता है कि वो जो गवर्नमेंट है वो उससे परचेज कर ले ये उसकी क्रॉप को, इस तरीके से वो काम करता है। और उसके बाद में वो योसेरियन से भी हेल्प मांगता है कि वो उसकी हेल्प करे कुछ करने में, और क्योंकि वो मिलो है वो योसेरियन को फ्रूट्स देता है, क्योंकि गवर्नमेंट का ऑर्डर आया था कि योसेरियन को लीवर में प्रॉब्लम है तो उसको जितने भी फ्रूट्स हो सके वो दे दिया जाए, लेकिन योसेरियन हमेशा मना करता है कि उसको फ्रूट नहीं खाने, अगर वो फ्रूट खा लेगा और उसकी लीवर की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई तो उसको दोबारा मिशन पे जाना पड़ेगा, इसलिए वो क्या करता है डिस्ट्रीब्यूट कर देता है अपने पूरे के पूरे फ्रूट्स, और वो सबसे ज़्यादा फ्रूट्स अपने फ्रेंड नेटली को देता है, नेटली जो है अपनी जो लवर है उसको वो सारे फ्रूट्स दे देता है,
है, और जो नेटली की प्रोस्टिट्यूट है मीन्स जो उसकी लवर है वो उनको ब्लैक मार्केट में सेल कर देती है और उनसे वो क्लोथ्स और ज्वेलरी ले लेती है। इस तरीके से क्या एक चैन बनती है और ब्लैक मार्केट किन का है, पूरा का पूरा मिलो का है। सो इस तरीके से वो जो घूम फिर के वहीं फ्रूट्स क्या है उस स्क्वाड्रन में आ जाते हैं। इस तरीके से ये करप्शन चलता रहता है। अब यहाँ पे एक सप्लोट आता है नेटली का, वो उसको प्यार हो गया था एक प्रोस्टिट्यूट से, लेकिन प्रोस्टिट्यूट उसको रिफ्यूज़ कर देती है। वो बोलती कि तुम तो बहुत बोर हो, और इस वजह से जो अदर जो उसके फ्रेंड्स हैं या फिर उसके सर्कल में हैं जैसे कि एराफी और क्लेवेंगर, ये सब उसका मॉक करते हैं। और लेकिन बाद में प्रोस्टिट्यूट है वो मान जाती है और वो भी उससे प्यार करने लग जाती है। और वहीं पर प्रोस्टिट्यूट की एक किड सिस्टर है, वो भी उसके साथ रहती है। और अचानक से नेटली को ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है कि वो जो उसकी सिस्टर है उसको ऐसे उसका केयर करे जैसे वो खुद की चाइल्ड हो। इस तरीके से थिंग्स चलती रहती है। इसके बाद में आता है एक अजीब सा इंसान, लेफ्टिनेंट स्किस्कॉफ। लेफ्टिनेंट स्किस्कॉफ हैं बहुत ज़्यादा वियर्ड है, और वो हर टाइम पे एक्साइटेड रहता है कि वीकली परेड के लिए, और इस वजह से वो अपनी वाइफ के जो सेक्सुअल ओवरटर है उसको भी इग्नोर करता है। और बाद में ये होता है कि जो उसकी वाइफ होती है उसका अफेयर हो जाता है यूसेरियन के साथ में। अब आता है एक कैरेक्टर मेजर मेजर मेजर। जो मेजर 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 है उसका नेम बहुत ज़्यादा अजीब है, इसलिए क्योंकि उसका जो ये थ्री जो मेजर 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 ये उसका नेम है और उसका कोई सरनेम नहीं होता, लेकिन जो IBM मशीन है वो उसको मिस्टेकनली ये सरनेम भी दे देती है। अब फोर टाइम पे उसका मेजर नेम हो गया। और यहाँ पे हमें पता चलता है कि मेजर का नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो उसका फादर होता है चाइल्डहुड में, तो वो उसकी वाइफ को टॉर्मेंट करने के लिए मीन्स मेजर की जो मदर है उसको टॉर्मेंट करने के लिए ये नाम उसको दे देता है, जिससे क्योंकि जो उसकी मदर होती है बहुत ज़्यादा ही वीक होती है और हर कोई उसको बुली करता है। इस वजह से क्या है वो हर किसी से बचना चाहता है। अब जब उसको अपॉइंट किया गया है, प्रमोट किया गया है, तो वो हमेशा अपने ऑफिस में छिपता रहता है हर किसी से, और वो जो लेटर है उन पे अपने नाम से साइन करता रहता है, वॉशिंगटन इरविंग के नाम से ही उस पर साइन करता रहता है। अब हमें फ्लैशबैक में पता चलता है कि जो एक्स PFC विंटर ग्रीन होता है वो भी जो लेटर्स हैं उनको सेंक्शन करने का काम करता है, तो उसको वो हमेशा जो कर्नल कॉर्न होता है उसको बहुत नीचा दिखाने के लिए उसके सारे के सारे लेटर्स को क्या कर देता है, डिस्ट्रॉय करता रहता है। या फिर जो जर्नल पैकमैन है उसको लेटर को भी वो डिस्ट्रॉय करता है, जिससे कि वो हमेशा जो जर्नल ड्रीडल है, जर्नल ड्रीडल भी एक करेक्टर है जो क्या है हमेशा जीत जाते हैं, तो उसको विंटर ग्रीन को पनिशमेंट दी जाती है। और विंटर ग्रीन है वो बिना किसी को बताए ही लीव पे चला जाता है बार बार में, तो इस तरीके से उसको पनिशमेंट दी जाती है कि वो क्या करे 6 फीट के गड्ढे खोदे और उसको बाद में दोबारा से भर दे। इस तरीके से उसको बार बार यही रिपीट करना है और इस तरीके से उसकी डेथ भी हो जाती है। उसके बाद में अब प्रेजेंट टाइम में आता है कि वहाँ पे कर्नल ब्लैक करके एक अपॉइंट किया गया है, जो क्या बहुत ज़्यादा ही कनिंग सा पर्सन है और बहुत अजीब सा है। वो नेटली को टॉर्मेंट करने के लिए जो उसकी प्रोस्टिट्यूट है मीन्स जो उसकी लवर है उसके साथ में वो सोता रहता है, मीन्स उसको बहुत इरिटेट करता रहता है और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहता है इस वजह से कि उसको बहुत सारे जो मिशंस हैं उनको लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहता है, और उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कोई इंसान कितना मर रहा है या फिर जी रहा है, वो उन सबको बहुत ज़्यादा ऐसे जो एनिमल्स हैं या फिर जो इंसेक्ट्स हैं उनकी तरह समझता है। और इस वजह से ही वो बहुत ज़्यादा खुश रहता है जब उसने सुना कि बोलोगना का मिशन होने वाला है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ही टेरिबल थिंग है बोलोगना का मिशन, जहाँ पे हर कोई डरता है, हर एक जो सोल्जर है वो जाने से। इस वजह से हर कोई तो प्रे कर रहा होता है, लेकिन वो खुश है कि ये बोलोगना का मिशन हो रहा है, लेकिन किसी वजह से वो कैंसिल हो जाता है। इसलिए हो जाता है क्योंकि जो यूसेरियन है उसने क्या की एक टैक्टिक लगाई जिससे कि वो जा नहीं पाए। इसके बाद में आता है
अब क्या हुआ कि सेकेंड टाइम पे दोबारा से बोलोगना के मिशन पे भेजा गया, जहाँ पे वो क्या करता है बॉम लाइन को मैप पे ऐसे शो करता है कि वो लोगों को डिसीव कर सके और लोग ऐसे सोचे कि वो कैप्चर हो गई है, जो उसकी जो प्लेन है वो कैप्चर हो गई, तो इस वजह से वो क्या हो गया उसको कैंसिल कर दिया गया। अब इस वजह से जो योसेरियन है वो रोम में घूमता है, वहाँ स्पेंड करता अपना टाइम, और वहाँ पे वो अपनी लवर से मिलता है लुसियाना, जो जो उसको एड्रेस देती है, लेकिन बाद में बोलती है कि तुम इस एड्रेस को डिस्ट्रॉय कर देना, और वो वैसा ही करता है, लेकिन बाद में उसको रिग्रेट होता है। और वहाँ से आने के बाद में जो स्नोडन है, उस बोलोगना के मिशन में स्नोडन की डेथ हो जाती है, वो मारा जाता है, इस वजह से बहुत ज़्यादा हॉन्टेड होता है योसेरियन, और वो रिफ्यूज़ करता है कि वो अब मिशन पे नहीं जाएगा। इसके बाद में जो योसेरियन है वो दोबारा से हॉस्पिटल में होता है और प्रिटेंड करता है कि उसे हर एक चीज़ दो बार दिखाई दे रही है, और वो ऐसा इसलिए करता है कि उसने एक सोल्जर को देखा होता है जिसको ये डिजीज़ होती है, और वो उससे ही टैक्टिक सीखता है, और वो बाद में ऐसा करके हॉस्पिटलाइज हो जाता है जिससे उसको मिशन पे नहीं जाना पड़े। और इसी टाइम पे एक करेक्टर आता है मर्ड, जो जब उसको उस हॉस्पिटल में लाया गया उसके बाद 2 घंटे के बाद में ही उसकी डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे जो कर्नल कैचकार्ट है उसके बारे में बताया, जो क्या है उसकी लाइफ में 2 ही चीज़ें इंपॉर्टेंट है, वो है इविल आई एंड फीदर्स इन द कैप। इसका मतलब है फेलियर और सक्सेस। अगर उसको फेलियर मिलता है किसी मिशन में तो वो बोलता है इविल आई, और अगर उसको सक्सेस मिलती है तो वो बोलता है फीदर्स इन कैप। यही 2 चीज़ें उसकी इंपॉर्टेंट है। वहीं पे कॉर्पोरल वाइटकॉम है, जो असिस्टेंट है चैपलेन का। चैपलेन एक बहुत ही नेव और डिसेंट करेक्टर है। अगर हमें नोवल के अंदर बहुत गुड नेचर्ड अगर कोई करेक्टर देखने को मिलता है तो वो चैपलेन टैपमैन है, जो रिलीजियस एनाबैप्टिस्ट है, लेकिन उसको चिढ़ाने के लिए जो कर्नल्स हैं उसको फादर फादर करके बोलते हैं। और वो वाइटकॉम है, वो बहुत ज़्यादा कनिंग है, वो जो बटरिंग करता है कर्नल कैचकार्ट और कॉर्न को, कि वो क्या कर दे टैपमैन का कोर्ट मार्शल कर दे। और जो मिलो, इसी टाइम पे जो मिलो है उसको हर जगह, जो क्योंकि ब्लैक मार्केट में उसका ही बिजनेस चल रहा था, तो हर कोई उसको क्या बोलने लगा, इन सब नाम से बोलने लगा, मेयर ऑफ पार्लेमो, वाइस ऑफ औरान, कालिफ ऑफ बगदाद एंड शेख ऑफ अरबी, इस तरीके से उसके नेम्स हो गए। इसके बाद में वहीं पे एक नया जर्नल अपॉइंट होता है, जर्नल रीडल, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता है और डिसिप्लिन में रहता है, लेकिन वो बहुत ज़्यादा हेट करता है कर्नल मर्डोस से, क्यों जो उसका सन इन लॉ है, और वो कोई भी मौका नहीं छोड़ता जब उसकी इंसल्ट ना कर सके। हर टाइम पे उस पर हंसता रहता है, और वो उस पर नज़र रखता है कि कहीं वो उसकी जो डॉटर है उसको धोखा तो नहीं दे रहा, इस तरीके से। उसके बाद में स्नोडन की डेथ हो जाती है, जिस वजह से योसेरियन रिफ्यूज़ कर देता है कि वो अब कोई भी मिशन पे नहीं जाएगा, और वो नेकेड घूमता हर एक जगह पे, और जो स्नोडन की जो बरियल है उसको भी ट्री के ऊपर से देखता है। वहीं पे जो नर्स डकेट है, जिसको योसेरियन और जो उसके फ्रेंड्स हैं वो उसको बहुत ज़्यादा टीज़ करते हैं, उसकी इंसल्ट करते हैं, लेकिन बाद में जो डकेट है वो उसका अफेयर हो जाता है योसेरियन के साथ में। अब जो ओर है वो मिस्टीरियसली वहाँ से गायब हो जाता है, और इसी टाइम पे जब डकेट और योसेरियन इवनिंग टाइम में बैठे हुए होते हैं, तो मैकवाट है वो अपने प्लेन को वहाँ से ऊपर से उड़ा रहा होता है, और उसका बैलेंस बिगड़ जाता है, जिससे जो किड सैमसन है वो उसकी डेथ हो जाती है, मीन्स वो स्लाइसेस में कट जाता है, उसके लेग्स और हाथ कट जाते हैं। और मैकवेट है वो भी उसका प्लेन डिस्ट्रॉय हो जाता है, माउंटेन पे जाके क्रैश हो जाता है, और उसकी भी डेथ हो जाती है। अब इस वजह से जो कर्नल कैचकार्ट है बहुत ज़्यादा अपसेट होता है, और वो अपने मिशंस को बढ़ाता ही रहता है, अब 50 से लेके 60, 60 से लेके 70 तक आ जाता है। इसके बाद में वहीं पे जो ऐसा ज्यूम होता है कि जो मैकवर्ड था उनके साथ में ही डॉक डेनिका भी था उस प्लेन में, तो उसकी भी डेथ हो गई होगी, जबकि डॉक डेनिका वो वहीं पे रहता है और वो सबको बोलता है कि मैं यहीं पे हूँ, लेकिन हर कोई उसको ऐसे बोलता है कि तुम तो मर चुके हो, और उसको इग्नोर करते हैं। वहीं पे
अब बहुत टाइम बीत गया जब योसेरियन के न्यू रूममेट्स आ गए, अब वो डिसल्यूजन भी हो गया उस वॉर की वजह से, और जो न्यू रूममेट्स है बहुत ज़्यादा छोटे हैं, और वो उसको यो इट्स नॉट टो इट्स यो यो करके उसको बोलते हैं, या फिर ओल्ड मैन करके बोलते हैं, उसका मजाक बनाते हैं। और एक बार जब नेटली है, ये फ्लैशबैक में चलती है, अब स्टोरी फ्लैशबैक में चलती है, जब योसेरियन याद करता कि वो जब नेटली के साथ में था, तो वहाँ पे वो जब प्रोस्टिट्यूट के साथ में था, तो योसेरियन उसकी नाक तोड़ देता है, जिस वजह से उसको हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है, और योसेरियन और डनबर दोनों के दोनों पीछे पीछे हॉस्पिटल में पेशेंट बन के चले जाते हैं, जिससे वो नेटली के साथ रह सके। और दूसरे ही दिन जब मिशन पे जाते हैं तो नेटली की डेथ हो जाती है, और उस डेथ की में जब वो योसेरियन उसको बताता है कि उसकी जो लवर है उसको ये बोलता है कि नेटली की डेथ होगी, तो सारा ब्लेम नेटली पे दे देती है, और जिस वजह से वो उसको किल करने की का भी ट्राई करती है। इसके बाद में जो चैपलिन टैपमैन है वो एक इन्वेंटेड डिजीज़ लेके आता है कि उसको विस्कोइन सिग्नल्स हो गया, जिस वजह से वो पनिशमेंट से बच सके, और वो भी हॉस्पिटल में आ जाता है। अब यहाँ पे वो एकदम से मना कर देता है कि उसको प्लेन्स नहीं उड़ाना, तो वो अब रोम की जो स्ट्रीट्स है उनमें घूमने लग जाता है, और वहाँ पे बहुत हॉरिबल थिंग्स देखता है, किसी का मर्डर हो रहा है, किसी का रेप हो रहा है, ये सब चीज़ें उसने वहाँ पे देखी है। अब वहाँ पे जब वो एक अपार्टमेंट में देख जाता है, तो आर्फी है, आर्फी नेविगेटर है योसेरियन का, जो उनको इंस्ट्रक्शन देता है कि कहाँ पर उनको जाना है। तो आर्फी क्या करता है, एक मेड का रेप करता है और उसको मार देता है, इस वजह से बहुत ज़्यादा दुखी होता है योसेरियन, और उसको वहाँ से वो चला जाता है स्ट्रीट में। और वहीं पे जो प्रोस्टिट्यूट है, मीन्स नेटली की जो प्रोस्टिट्यूट है, वो उसका पीछा करते करते वहाँ तक आती है, और वो उसको किल करने का ट्राई करती है। इसके बाद में पुलिस है वो उसको अरेस्ट कर लेती है, और वो वहाँ से भाग के पियोनासा आ जाता है, जहाँ पे कर्नल कॉर्न उसको ये बोलता है कि हम तुम्हें कहाँ घर भेज देंगे, लेकिन तुम्हें हमारी कंडीशन माननी होगी, और अगर तुमने हमारी कंडीशन नहीं मानी तो हम तुम्हारा कोर्ट मार्शल कर देंगे, और ये बोल के कि तुम क्या हो, ब्लैक मार्केट में काम करते हो या तुम्हारा बिजनेस चल रहा है इस तरीके से। तो अब वहीं पे चैपलिन और टैपमैन आते हैं, और वो चैपलिन टैपमैन आता है और वो उसको बताता है कि और जिंदा है जो स्वीडन में रह रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है, और वो प्लान बनाता है कि वो कैसे वहाँ से भाग जाए उस स्क्वाडर्न से, और वो स्वीडन में जाएगा। इस तरीके से स्टोरी कंप्लीट होती है, जहाँ पे चैपलिन टैपमैन है वो भी उसके साथ जाता है। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस स्टोरी। बाय, हैव अ नाइस डे। बट बिफोर गोइंग टू क्लोज दिस वीडियो, आई एम रिक्वेस्टिंग यू ऑल, प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल, press the bell icon so that you can get notification whenever I upload new videos. Till then, bye, have a nice day.